क्या आप जानते हैं सड़क पर बिछी हुई कोई पानी की बोतल नहीं है बल्कि शराब की बोतलें हैं, जहाँ एक दो नहीं बल्कि लाखों कांच की बोतलों को सड़क पर बिछाया गया है। लेकिन ऐसा करने के पीछे आखिर क्या कारण है? तो दोस्तों ये कोई शराब की फैक्ट्री नहीं है बल्कि इनको तोड़ने के लिए सड़क पर इकट्ठा किया गया है। और ऐसा तब किया जाता है जब गैर कानूनी शराब की बोतलें पकड़ी जाती है। कई बार तो लाखों बियर के कैन भी इसी तरह बुलडोजर के नीचे रखकर कुचलवा दिए जाते हैं। वहीं ये देखिए दोस्तों, जो लोग अपनी बाइक के आगे साइलेंसर लगाकर शोर मचाते रहते हैं उनका भी इलाज पुलिस इसी तरह करती है। पहले ही आवाज करने वाले साइलेंसर को पुलिस बाइक से निकाल लेती है, फिर बुलडोजर के नीचे कुचलवा देती है। और तो आप जब भी भारत की सड़कों पर चल रहे हो तो इस तरह के ओवरलोडेड ट्रक से दूर रहें, क्योंकि भारी वजन की वजह से एक तरफ झुके रहते हैं। ऐसे में इसके नीचे कोई कार भी आ जाए तो वो भी चकनाचूर